वेलकम टू डेस्क डाइटिशियन। आज हम बात करेंगे 5 ऐसे टिप्स के बारे में जिससे आपको कोल्ड एंड कफ में आराम मिलेगा। फर्स्ट, काढ़ा। ये एक ट्रेडिशनल ड्रिंक है जिसे हम सुबह खाली पेट ले सकते हैं या फिर आफ्टर फूड अगर किसी को गैस्ट्रिक प्रॉब्लम है तो। नीचे दिए गए इंग्रेडिएंट्स को आपको 10 से 15 मिनट बॉईल करना है। आप उसमें लेमन एंड हनी ऐड कर सकते हैं टू एनहांस योर टेस्ट। सेकेंड है शहद और अदरक का रस। अगर किसी को काढ़ा पीना पसंद नहीं है तो वो ये भी ले सकता है 2 से 3 बार दिन में। थर्ड, गरारा करना। इसमें आप एक गिलास नुआए पानी में चुटकी भर नमक डाल के दिन में 2 से 3 बार खाने के 2-3 घंटे गैप में कर सकते हैं। इससे आपके गले को आराम मिलेगा और इन्फ्लेमेशन कम होगा। फोर्थ, एक गिलास गर्म पानी में नींबू निचोड़ के आप उसको दिन में 4 से 5 बार पी सकते हैं। इससे आपका इम्यून सिस्टम बूस्ट होगा, टॉक्सिन्स फ्लश आउट होगा। फिफ्थ, एसी रूम या क्लोज रूम अवॉइड करें। ये सर्दी और कफ को बढ़ा सकता है। स्टे इन ओपन वेंटिलेटेड रूम जहाँ हमें ताज़ी हवा मिले, जो हमें घुटन महसूस ना होने दे। इससे आपको और एनर्जेटिक फील होगा। और ऐसी टिप्स के लिए फॉलो अस ऑन इंस्टाग्राम एंड यूट्यूब, डेस्क डाइटिशियन। थैंक यू फॉर वॉचिंग।